Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome back to our online lecture series on electrical machines. We have discussed the AC machinery fundamentals in a lot of detail. And the reason for discussing it in detail was because we are going to discuss synchronous machines, which are also AC machines. And apart from asynchronous machines, we shall also be discussing induction machines as well. So it's time to start synchronous machines. And in synchronous machines, the most important machine is actually the synchronous generators. क्योंकि जो जितने आपके पास जनरेटर्स हैं वो आपके पास सिंक्रोनस हैं, ठीक है। जितने भी पावर सिस्टम के अंदर आप बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पे जो जनरेटर्स हैं दोज आर सिंक्रोनस जनरेटर्स। सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक फॉर अस स्टूडेंट्स एंड दैट फंडामेंटल्स विच वी डिस्कस प्रीवियसली आर श्योरली गोइंग टू हेल्प अस इन दिस लेक्चर एंड द अपकमिंग लेक्चर्स एज वेल। सो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक ऑफ सिंक्रोनस जनरेटर। सो स्टूडेंट्स, इन सिंक्रोनस जनरेटर्स we have to supply a DC current to the rotor winding, okay? And this DC current, it produces a rotor magnetic field. So this will be the magnetic field that is important for the production of or for the voltage to be induced in armature. What is armature? We are going to discuss. हमने पहले भी discuss किया था बाद में, ठीक है जी? Okay. अब ये जो मेरे पास rotor है, क्योंकि हम generator की बात कर रहे हैं, here the rotor is actually being moved by a prime mover. Prime mover, for instance, जैसे मेरे पास कोई पीछे इंजन हो सकता है जो उसको रोटेट करा रहा है, and what happens कि now my rotors is all my the conductors in my rotor, they will actually be moving and producing a rotating magnetic field within the machine. ठीक है जी? Okay, now this rotating magnetic field, what it does, it induces a three-phase set of voltages within the stator winding of the generator. स्टेटर हम पीछे देख चुके हैं चैप्टर 4, जब हम एसी मशीन की फंडामेंटल देख रहे थे वहां हमने स्टेटर के डिजाइन के ऊपर डिटेल में बात की थी, ठीक है। तो स्टेटर में मेरे पास थ्री फेज वाइंडिंग है और उस पर क्या होगा कि अब एक थ्री फेज वोल्टेज इज गोइंग टू बी इंड्यूस, ठीक है। सो मैग्नेटिक इंडक्शन का प्रिंसिपल होगा और वोल्टेज स्टेटर में मेरे पास इंड्यूस हो जाएगा। रिमेंबर, स्टेटर एंड रोटर आर इलेक्ट्रिकली नॉट कनेक्टेड विद ईच अदर, बीच में इनके दरमियान क्या है, एक एयर गैप है, ठीक है। दे आर मैग्नेटिकली connected with each other. Okay. So, अब हमारे पास यहाँ पे दो terms used होती है। One is called the field winding, और ये वो winding है जहाँ पे मेरे पास main magnetic field बननी है मशीन में, ठीक है। And वो magnetic field हमने पीछे देखी थी कहाँ बननी है, वो मेरे पास rotor पे बननी है कि when I will be passing current to the rotor winding, there a flux will be produced, ठीक है, और a field will be produced. That winding is therefore called the field winding. Whereas armature winding is that winding where the main voltage is induced. So can you figure out कि हमारे पास field winding कहाँ पर होगी? क्या वो rotor पे होगी या stator पे होगी? Similarly, what about armature winding? Will that be on stator or on the rotor? So in synchronous machines, the field winding is actually on the rotor. ठीक है? Therefore, rotor winding or we can use the field winding. These terms are used वेरी कॉमनली टूगेदर, ठीक है। सो एक ही बात है, चाहे आप रोटर वाइंडिंग का है चाहे आप फील्ड वाइंडिंग का है। रिमेंबर, वी आर टॉकिंग अबाउट सिंक्रोनस मशीन्स, ओके। व्हेयरएज आर्मेचर इज एक्चुअली ऑन योर स्टेटर, सो वी यूज बोथ टर्म्स इंटरचेंजेबली, सो स्टेटर वाइंडिंग और द आर्मेचर वाइंडिंग, ठीक है। चलिए, लेट्स प्रोसीड फर्दर। So as far as the rotors in a synchronous generator or in a synchronous machine is concerned, this is actually nothing but a large electromagnet. And this electromagnet can be of two types. It can be a non-salient pole or the cylindrical type. ये discussion हमने पिछले lecture के अंदर भी किया था students. Or it can be of salient type. ठीक है, salient pole machine कहते हैं इसे. This is a salient pole rotor जो आपको यहाँ नजर आ रहा है, ठीक है? अच्छा जी. अब मेरे पास जो नॉन सेलियंट पोल रोटर्स होते हैं, बेसिकली दीज आर यूज्ड फॉर टू एंड फोर पोल रोटर्स। अगर आपके पास नंबर ऑफ पोल ज्यादा हैं तो देन यू हैव टू यूज सेलियंट पोल टाइप मशीन्स आर यूज्ड, ठीक है। अगर फोर या उससे ज्यादा हैं तो देन वी मूव ऑन टू सेलियंट पोल मशीन। दिस इज रिलेटेड एक्चुअली थ्रू दिस इक्वेशन। ये मेरे पास इक्वेशन है, दिस इज द स्पीड ऑफ द मोटर ऑफ द रोटर, इट इज रोटेटिंग, ठीक है। एंड इन सिंक्रोनस मशीन्स दिस इज इक्वल टू द synchronous speed or the speed
at which the magnetic field is rotating. So both are the same. So you can see this speed is actually related with the number of poles inversely. So अगर मुझे number of poles ज़्यादा करने हैं या अगर मैं number of poles ज़्यादा करूँगा तो क्या होगा, मेरे पास speed मेरे पास कम हो जाएगी. So if we talk about salient pole machines, क्योंकि salient pole में मेरे पास number of conductors number of poles ज़्यादा होते हैं, ठीक है. So these are machines where actually we have to rotate the machine at a lower speed, ठीक है. Whereas जो मेरे पास non-salient pole हैं, they actually operate at relatively faster speeds. ठीक है जी. अच्छा, अब हमारे पास रोटर जो है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट इसके ऊपर आना है, ठीक है. Therefore it is constructed of thin laminations. जैसे हम ट्रांसफार्मर की कोर में देखते थे, इसी तरीके से रोटर भी जो हमारे पास है, that is actually constructed using thin laminations. मैं भी आपको अगली स्लाइड्स के अंदर ये दिखाऊंगा, ठीक है. इनफैक्ट आई विल बी गोइंग टू शो यू अ वीडियो, ठीक है, एन एनिमेशन जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि सिंक्रोनस जनरेटर किस तरीके से एक्चुअली काम कर रहा होता है. सो टू सम इट अप, वी यूज दिस, वी डिजाइन अवर रोटर बाई यूजिंग लेमिनेशन, ठीक है, थिन लेमिनेशन, सो दैट एडी करंट लॉसेस कैन बी अवॉइडेड. सो दिस इज अ नॉन सेलियंट पोल, या फिर आप इसे सिलेंड्रिकल टाइप कह सकते हैं, ठीक है. सो दिस इज अ टू पोल मशीन, सो यू हैव अ नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, ठीक है. चलिए अब सेलियंट पोल देखते हैं. सो हेयर अ सेलियंट पोल मशीन हैज बीन शोन टू यू. आप देख सकते हैं कि आपके पास ये जो पोल्स हैं, ये आपके पास सेलियंट नेचर के अंदर, ठीक है. और ये अलग अलग पोल्स हैं आपके पास, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं, इसके ऊपर हम वाइंडिंग करते हैं, अकॉर्डिंगली आपके पास नॉर्थ साउथ पोल्स बन रहे होते हैं यहाँ पर. सो दिस इज अ सिक्स पोल रोटर, ठीक है. बेसिकली हम इस वक्त कंस्ट्रक्शन पैरामीटर्स देख रहे हैं एक सिंक्रोनस मशीन के. सिंक्रोनस मोटर के अंदर भी बिल्कुल इसी तरीके से होगा, ठीक है. सो जनरेटर की जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, सिंक्रोनस जनरेटर के रोटर की, सो आपके ख्याल में कितने पोल्स की मशीन है, आप देख सकते हैं दिस इज अ सिक्स पोल मशीन. सो 1, 2, 3, 4, 5 and 6. What are these two rings? These are actually slip rings. Slip rings का discussion अभी हम करते हैं, ठीक है. Let us wait and move on to our next slides. And after few slides we will discuss what are slip rings and why are they used. अच्छा जी. So अगर मैं यहाँ दिखाऊँ आपको जिसके ऊपर एक ऐसी एक salient pole rotor जिसमें मेरे पास winding भी हुई हुई है, तो this is shown here, ठीक है. आप देख सकते हैं this is an 8-pole machine. 8 पोल रोटर. सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड देयर इज अनदर वन व्हिच यू कैन नॉट सी. सो 8 पोल मशीन, ठीक है. यू कैन सी इनकी वाइंडिंग हुई हुई है रोटर पोल्स के ऊपर, ठीक है. चलिए अब मैं आपको इंडिविजुअली एक पोल दिखाता हूं कि वो किस तरीके से होता है सेलियंट पोल के अंदर. हियर यू कैन सी दैट दिस इज अ सिंगल सेलियंट पोल फ्रॉम रोटर, और इस वक्त हमने फील्ड वाइंडिंग नहीं की हुई. तो बेसिकली ये जो आपके पास पूरा एक ब्लॉक है, दिस इज इन द फॉर्म ऑफ लेमिनेशन. दिस कंसिस्ट ऑफ वेरियस लेमिनेशंस व्हिच आर स्टिक टुगेदर टू अवॉइड एडी करंट लॉसेस. अब जब इसके बाद में वाइंडिंग इसके ऊपर अप्लाई कर देता हूँ, दिस लुक्स समथिंग लाइक दैट, ठीक है. दिस इज जस्ट अ सिंगल पोल एंड यू आर सीइंग इट आफ्टर द फील्ड वाइंडिंग्स आर इंस्टॉल्ड ऑन इट, ठीक है. अब इसी तरीके से हम क्या करते हैं, इसको फिर रोटर के ऊपर हम माउंट कर देते हैं कि अगर 8 पोल का रोटर है तो हम इस तरीके की 8 पोल्स को रोटर के ऊपर माउंट कर देंगे, ठीक है जी. ओके, सो वी हैव डिस्कस्ड, वी हैव सीन द बेसिक कंस्ट्रक्शन ऑफ द रोटर. रोटर किस तरीके से होता है, स्टेटर हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, चैप्टर 4 के अंदर. अब इशू ये कि रोटर तो चलिए हमने वाइंडिंग कर दी, अब हमें करने के वी हैव टू पास डीसी करंट इन सिंक्रोनस मशीन्स इन द रोटर, ठीक है, ताकि मेरे पास एक फील्ड क्रिएट हो सके, ठीक है जी. अब ये मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, मसला ये है कि मेरे पास जो रोटर है दिस इज रोटेटिंग, सो देयरफॉर यू हैव टू, यू नीड टू हैव अ स्पेशल अरेंजमेंट इन ऑर्डर टू गेट द डीसी पावर इन टू द फील्ड वाइंडिंग्स, ठीक है, क्योंकि रोटर आपके पास कंटिन्यूसली रोटेट कर रहे हैं. तो इसके क्या तरीके होते हैं, किस तरीके से हम डीसी पावर प्रोवाइड करते हैं, देयर आर एक्चुअली टू वेज ऑफ डूइंग दिस और टू अप्रोचेस. तो अगर पहली अप्रोच की बात करें, दैट इंक्लूड्स दैट वी हैव टू सप्लाई द डीसी पावर फ्रॉम एन एक्सटर्नल डीसी सोर्स. मेरे पास एक अलग से डीसी सोर्स है जो मुझे पावर करनी होगी मेरे रोटर को बाय मींस ऑफ स्लिप रिंग्स. स्लिप रिंग्स क्या होते हैं, बेसिकली ये मेरे पास मेटेलिक रिंग्स होते हैं, ठीक है, एंड दे आर यूज्ड टू ट्रांसमिट पावर फ्रॉम स्टेशनरी पार्ट टू
रोटरी पार्ट और वाइस वर्सा. सो स्टेशनरी से रोटरी या रोटरी से स्टेशनरी, दोनों में हम इसे यूज करने होंगे. अभी जो मैं आपको एनिमेशन दिखाने जा रहा हूँ उसमें आपको स्लिप रिंग भी नजर आएंगी, ठीक है? नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर देखेंगे. अनदर वे आउट इज दैट वी सप्लाई दिस डीसी पावर फ्रॉम अ डीसी स्पेशल पावर सोर्स, ठीक है, विच इज माउंटेड डायरेक्टली ऑन द शाफ्ट. इस केस में जो मेरे पास सोर्स है वो डायरेक्टली माउंट शाफ्ट के ऊपर ही माउंट हुई हुई है सिंक्रोनस जनरेटर के ऊपर, ठीक है? अभी हम इनको नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर देखने जा रहे हैं. तो चलिए स्टूडेंट्स, इट्स टाइम कि मैं आपको जिस वीडियो के बारे में बात कर रहा था वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ. दिस वीडियो इज एक्चुअली फ्रॉम यूट्यूब और मैंने उसका रेफरेंस आपके साथ शेयर किया हुआ है. प्लीज हैव अ लुक सो दैट यू गेट टू नो अबाउट द इंटरनल ऑफ द सिंक्रोनस जनरेटर. सो हेयर वी आर, दिस इज फ्रॉम दिस रेफरेंस लर्न इंजीनियरिंग चैनल, ठीक है? रेफरेंस मैंने प्रोवाइड किया हुआ, यू कैन फाइंड आउट द रेफरेंस इन मटेरियल साइटेशन. यू कैन जस्ट सिंपली क्लिक ऑन दैट रेफरेंस एंड वॉच द एंटायर वीडियो फ्रॉम यूट्यूब एज वेल. सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो. Alternators are the workhorse of the power generation industry. It is capable to generate AC power at a specified frequency. It is also called a synchronous generator. Electricity is produced in alternators by electromagnetic induction. To generate electricity in a coil, either the coil should rotate with respect to magnetic field, or a magnetic field should rotate with respect to the coil. Alternators are the workhorse of the power generation industry. It is capable to generate AC power at a specified frequency. It is also called a synchronous generator. Electricity is produced in alternators by electromagnetic induction. To generate electricity in a coil, either the coil should rotate with respect to magnetic field, or a magnetic field should rotate with respect to the coil. In the case of alternator, the latter approach is used. Rotor and armature coils are the two main parts of an alternator. Rotor produces a rotating magnetic flux. Armature coils are stationary. And rotating magnetic flux associated with the rotor induces electricity in the armature coils. This kind of rotor shown here is known as salient pole rotor. For gaining better insight of its working, let's consider a rotor with just four poles. Rotor coils are excited with a DC power source. Magnetic field produced around it would be as shown. The rotor is made to rotate by a prime mover. This makes the rotor flux also rotate along with it at the same speed. Such revolving magnetic flux now intersects armature coils, which is fitted around the rotor. This will generate an alternating EMF across the winding. Here is a slowed down version of rotor stator interaction. For this four pole system, when the rotor turns half revolution, induced EMF takes one complete cycle. It can be easily established that frequency of induced EMF, rotor speed, and number of poles are connected through following relationship. It is clear that frequency of electricity produced is synchronized with mechanical rotational speed. For producing three-phase AC current, two more such armature coils, which are in 120 degree phase difference with the first, is put in the stator winding. Generally, one end of these three coils are star connected and three-phase electricity is drawn from the other ends. It is clear from this equation that in order to produce 60 Hz electricity, a four-pole rotor should run at following RPM. Such huge RPM will induce a tremendous centrifugal force on poles of the rotor, and it may fail mechanically over time. So salient pole rotors are generally having 10 to 20 poles, which demands lower RPM.
Or salient pole rotors are used when the prime mover rotates at relatively lower RPM. Pole core is used to effectively transfer magnetic flux, and they are made with fairly thick steel lamina. Such insulated lamina reduces energy loss due to eddy current formation. Armature winding of three-phase 12-pole system is shown here. A stator core is used to enhance magnetic flux transfer. DC current is supplied to rotor via a pair of slip rings. DC current is supplied either from an external source or from a small DC generator, which is fitted on the same prime mover. Such alternators are called self-excited. With variation of load, generator terminal output voltage will vary. It is desired to keep the terminal voltage in a specified limit. An automatic voltage regulator helps in achieving this. Voltage regulation can be easily achieved by controlling. So I hope students आपको पिछली स्लाइड में जो मैंने वीडियो दिखाई है वो इंटरेस्टिंग लगी होगी और नाउ यू विल हैव सम आइडिया कि किस तरीके से एक सिंक्रोनस जनरेटर काम कर रहा होता है. ठीक है, सो रोटर को हमने देखा था कि किस तरीके से हम डीसी करंट प्रोवाइड कर रहे थे. ठीक है, बाय यूजिंग स्लिप रिंग्स. स्लिप रिंग्स आर बेसिकली मैकेनिकल रिंग्स विच आर यूज टू ट्रांसमिट पावर फ्रॉम स्टेशनरी पार्ट टू रोटरी पार्ट और फ्रॉम रोटरी टू स्टेशनरी पार्ट. वहां पे जो आपने एप्लीकेशन देखी थी वो आपने देखी थी फ्रॉम स्टेशनरी टू रोटरी. डीसी करंट मेरे पास प्रोड्यूस हो गया था, उसके बाद उस डीसी करंट को मुझे पास करना था एक रोटरी पार्ट के अंदर. लेकिन अगर फॉर इंस्टेंस मैं सिर्फ एक लूप की बात करूं जो कि मेरे पास रोटेट कर रहा है, फॉर इंस्टेंस जो आपके पास इस केस में आप देख सकते हैं विच इज रोटेटिंग इन अ मैग्नेटिक फील्ड, और ये मुझे क्या करना है कि यहाँ पर जो करंट पास कर रहा है वो मुझे किसी एक लोड के अंदर पास कराना है. ठीक है, फॉर इंस्टेंस द लोड मे बी अ रेजिस्टर जो आप यहाँ देख सकते हैं. तो हम क्या करते हैं कि ऐसा नहीं करते कि रेजिस्टर को इन इस लूप के साथ डायरेक्टली कनेक्ट किया हुआ होता है. अदरवाइज क्या होगा कि मैं जब इसे लूप रोटेट कर रहा हूँ तो मेरे पास जो लोड के साथ कनेक्टेड जो वायर्स है वो कंटिन्यूसली मूव कर रहे होंगे, तो इट विल बी ऑल मेस. ठीक है, तो हम ऐसा नहीं चाहते हैं. व्हाट वी डू इज वी यूज दीज मैकेनिकल डिवाइसेस व्हिच आर कॉल्ड स्लिप रिंग्स. ठीक है, आपको यहाँ दिखाई नहीं है फिगर के अंदर, और अगर आप रियलिटी की बात करें एक्चुअल फिगर देखें तो दीज आर योर स्लिप रिंग्स जो आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, और साथ ऊपर इसके क्या है ये ब्रशेज हैं. ब्रशेज किस लिए होते हैं कि ब्रशेज दे रिमेन कॉन्स्टेंट, ये मूव नहीं कर रहे होते. दीज आर जनरली स्टेशनरी इन नेचर. ठीक है, और ये कनेक्टेड होते हैं विद माई स्लिप रिंग. और जो स्लिप रिंग्स हैं मेरे पास दो हैं. One slip ring is connected to one part of the loop, while the other is connected to the other part of the loop. This ensures कि मेरे पास current smoothly flow कर सके into my load. जैसे आप देख सकते हैं, for instance, अगर ये जो मैंने blue part दिखाया हुआ है, which is connected to this slip ring, ठीक है? और आप देख सकते हैं करंट यहाँ से एंटर हो रहा है और जा रहा है इसमें, और फिर रेड में आने के बाद यहाँ पे करंट इज नाउ लीविंग, और वाय दिस स्लिप रिंग एंड दिस ब्रश इज गेट्स बैक इनटू माय लोड अगेन. तो स्लिप रिंग्स बेसिकली हम एसी जनरेटर के अंदर यूज कर रहे होते हैं. सो हम इसे एट द एंड भी यूज कर सकते हैं वेयर वी हैव टू कनेक्ट द लोड, और वी मे इवन मोटर्स के अंदर आप देख सकते हैं, मोटर्स के अंदर आपको ये एप्लीकेशन वहां नजर आ रही होती है. ठीक है, और यू कैन एक्चुअली फाइंड देम फॉर एक्चुअली पावरिंग ट्रांसमिटिंग पावर टू योर रोटर सर्किट. ठीक है, जब आपको रोटर के अंदर एक करंट पास करना था इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस द फील्ड. ठीक है, सो अगर आप दिस वाज अबाउट एसी मशीन. जब हम डीसी मशीन में बात करेंगे तो वहां पे इंटरनल फिनोमेना इज प्रीटी सेम एज दैट ऑफ एसी मशीन. द डिफरेंस देयर इज दैट इंस्टेड ऑफ स्लिप रिंग्स वी एक्चुअली यूज देयर एन अदर मैकेनिकल डिवाइस दैट इज कॉल्ड
स्प्लिट रिंग। वो क्या करता है कि स्प्लिट रिंग आपके पास आउटपुट के ऊपर डीसी प्रोवाइड कर रहा होता है और पल्सेटिंग डीसी प्रोवाइड कर रहा है, दैट इज सॉर्ट ऑफ अ मैकेनिकल रेक्टिफायर, ठीक है। बट हियर देयर इज नो रेक्टिफिकेशन, आपको आउटपुट के ऊपर एसी वेवफॉर्म ही मिल रही होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। सो नाउ वी हैव टू प्रोवाइड डीसी करंट टू आवर फील्ड वाइंडिंग, ठीक है। और फील्ड वाइंडिंग कहाँ पर है? रोटर के ऊपर है। हाउ डू वी डू दैट? इसका एक तरीका ये है कि हम एक एक्सटर्नल फॉर इंस्टेंस डीसी वोल्टेज यूज कर रहे हो या हम स्लिप रिंग्स यूज कर रहे हो, ठीक है। स्लिप रिंग्स हम यूज कर रहे हैं अलॉन्ग विद सम ब्रशेस। और स्लिप रिंग्स क्या होते हैं, इनके डिजाइन किस तरीके से होते हैं, जैसे आपने वीडियो में भी देखा होगा, दीज आर एक्चुअली मेटल रिंग्स और ये शाफ्ट को इनसर्कल कर रही होती है बट इंसुलेटेड होती है शाफ्ट से, ठीक है। अब होता क्या है कि जो मेरा कॉयल है, फॉर इंस्टेंस जो मैंने पिछली स्लाइड में आपको फिगर दिखाई थी, तो जो कॉयल है उसकी दो साइड्स हैं, ठीक है। समझाने के लिए मैं सिर्फ एक कॉयल को देख रहा हूँ, तो उसके एक साइड इज कनेक्टेड टू वन ऑफ द स्लिप रिंग, फॉर इंस्टेंस एस वन, और जो उसका दूसरा साइड है दैट इज कनेक्टेड टू अदर स्लिप रिंग, ठीक है, एस टू फॉर इंस्टेंस। और इन दोनों स्लिप रिंग्स के ऊपर मेरे पास क्या होते हैं? ब्रशेज होते हैं। व्हाई डू वी यूज ब्रशेज? ब्रशेज हमारे पास इसलिए होते हैं कि सो दैट करंट कैन एक्चुअली फ्लो इन टू द लोड, ठीक है। और ये करंट कैरी करेंगे हमारे पास। ग्रेफाइट कार्बन कंपाउंड मटेरियल के बने हुए होते हैं और आसानी के साथ करंट पास करते हैं, लेकिन साथ साथ इनकी फ्रिक्शन बड़ी लो होती है, ठीक है। अगर फ्रिक्शन ज्यादा हो बहुत, तो क्या होगा कि मेरे पास जो स्लिप रिंग है उसके वेयर एंड टेयर बहुत ज्यादा हो रहा होगा। बट हैविंग इवन आफ्टर दैट वी हैव टू रिप्लेस ब्रशेज आफ्टर सम टाइम, ठीक है, क्योंकि ब्रशेज कंटिन्यूसली इन टच होते हैं विद द स्लिप रिंग, ठीक है। सो यू हैव टू रिप्लेस ब्रशेज आफ्टर अ पीरियड, आफ्टर अ सर्टेन पीरियड, इन ऑर्डर एज अ प्रिकॉशनरी मेजर, ठीक है, और एज शेड्यूल्ड मेंटेनेंस। अच्छा, अब अगर इस ब्रश के एक को मैं कनेक्ट कर दूं पॉजिटिव एंड ऑफ डीसी वोल्टेज के साथ और दूसरे एंड को मैं कनेक्ट कर दूं विद नेगेटिव एंड ऑफ द डीसी सोर्स, तो देन द सेम डीसी वोल्टेज विल बी अप्लाइड टू द फील्ड वाइंडिंग एट ऑल टाइम, इवन चाहे मेरे पास रोटर रोटेट ही क्यों ना हो कर रहा हूँ, दैट प्रॉब्लम हैज नाउ बीन ओवरकम, ठीक है, बाई यूजिंग सिंपली स्लिप रिंग्स। अब ये तो हो गया मेरे पास स्लिप रिंग्स और ब्रशेस का, बट वट आर द एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स विद दिस, लेट्स डिस्कस दैट इन आवर नेक्स्ट स्लाइड। ओके, सो द एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स विद दिस मैकेनिज्म, ऑब्वियसली जब आप स्लिपिंग एंड ब्रशेज यूज करेंगे तो आपके पास कुछ इश्यूज जैसे हमने पीछे डिस्कस किए थे वो आएंगे। फॉर इंस्टेंस उनमें से एक था वेयर एंड टेयर था, ठीक है। वी आर यूजिंग द ब्रशेज बट दे नीड मेंटेनेंस, ठीक है, क्योंकि ब्रशेज आपके पास कंटिन्यूसली इन टच है आपके पास स्लिपिंग्स के अंदर, ठीक है, तो मेंटेनेंस का एक इशू आ जाता है कि आपको रेगुलरली ब्रशेज को चेक करना पड़ता है। अपार्ट फ्रॉम दैट जो ब्रशेज हैं इनके ऊपर क्या होता है, एक वोल्टेज ड्रॉप होता है, दैट हैज टू बी कंसिडर्ड, ठीक है। और दैट वोल्टेज ड्रॉप इज एक्चुअली द रिजल्ट्स इन पावर लॉस ऑन मशीन्स, अगर पर्टिकुलरली वहां पर जहां पे मेरे पास फील्ड करंट ज्यादा है, ठीक है, क्योंकि आप देखेंगे कि ये इट इज डिपेंडेंट ऑन द फील्ड करंट, फील्ड करंट ज्यादा है तो आपके पास लॉसेज ज्यादा हो जाएंगे, तो देयर दैट दिस प्रॉब्लम बिकम्स क्वाइट सिग्निफिकेंट। इन सब चीजों के बावजूद इशू ये है कि हमें फिर भी अगर हम स्मॉल सिंक्रोनस मशीन्स की बात करें तो वहां पे हमें यही मैकेनिज्म नजर आता है, ठीक है, क्योंकि जो दूसरे मैकेनिज्म है जिनको अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो कॉस्ट इफेक्टिव नहीं रहते छोटी सिंक्रोनस मशीन्स में। जहां हमारे पास सिंक्रोनस मशीन्स बहुत बड़ी है तो वहां पे हम क्या करते हैं, देयर वी यूज ब्रशलेस मैकेनिज्म। चलिए उस मैकेनिज्म को डिस्कस करते हैं। ओके, सो इफ यू टॉक अबाउट लार्जर सिंक्रोनस मशीन्स, बड़े जनरेटर्स की बात करें, मोटर्स की बात करें, तो देयर वी डू नॉट हैव ब्रश मैकेनिज्म, ठीक है। जनरली देयर वी यूज अ टर्म व्हिच इज कॉल्ड ब्रशलेस एक्साइटर्स, ठीक है। ब्रशलेस एक्साइटर्स यूज होते हैं इन ऑर्डर टू सप्लाई द डीसी फील्ड टू द मशीन। अभी होते क्या है मेरे पास, ब्रशलेस एक्साइटर बेसिकली एक छोटा सा एक एसी जनरेटर है विद इट्स फील्ड सर्किट, जो यानी उस जनरेटर की अपनी, उसका अपना एक फील्ड सर्किट होगा, दैट फील्ड सर्किट इज माउंटेड ऑन द स्टेटर ऑफ योर मशीन, ठीक है। और इस मेरे पास जो जो स्मॉल जनरेटर है, एसी जनरेटर जिसको मैं ब्रशलेस एक्साइटर कह रहा हूँ, इसका एक आर्मेचर भी होगा, दैट आर्मेचर इज एक्चुअली माउंटेड ऑन द रोटर ऑफ माई सिंक्रोनस जनरेटर, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा अगली स्लाइड के अंदर। अब होता क्या है कि मेरे पास कि आर्मेचर के ऊपर थ्री फेज वोल्टेज प्रोड्यूस होता है, ठीक है। मेरे पास एक्साइटर का जो फील्ड वाइंडिंग, वहां पे एक थ्री फेज करंट फ्लो किया और उसके बाद जो आर्मेचर है, जो कि मेरे पास कहां पर है, मैं किसके आर्मेचर की बात कर रहा हूँ, प्लीज डू नॉट कंफ्यूज इट स्टूडेंट, आई एम टॉकिंग अबाउट द आर्मेचर ऑफ माई एक्साइटर, दैट इज ऑन द रोटर, इट इज माउंटेड ऑन द रोटर। अब क्या होगा कि मेरे पास रोटर के ऊपर आर्मेचर में एक वोल्टेज इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है। अब इस वोल्टेज को
मैं कन्वर्ट करूंगा इनटू अ डीसी, ठीक है, बाय रेक्टिफाइंग इट. थ्री फेज वोल्टेज जनरेट होगा, थ्री फेज रेक्टिफिकेशन करेंगे और वी विल हैव सम डीसी करंट दैट विल नाउ बी फ्लोइंग इनटू माय रोटर, ठीक है, और द फील्ड वाइंडिंग, ठीक है जी. ओके, अब मुझे करना क्या है कि मैं जो मेरे पास डीसी फील्ड करंट है, जो मेरे ये कौन सा डीसी फील्ड करंट है, जनरेटर की बात करें, एक्साइटर जनरेटर की, जो कि मेरे पास स्टेटर के ऊपर, अगर मैं इसको चेंज करूंगा, ठीक है, तो देन इट इज पॉसिबल फॉर मी टू एडजस्ट द फील्ड करंट ऑन द मेन मशीन विदाउट इवन यूजिंग स्लिप रिंग्स एंड ब्रशेस, ठीक है, ये मेरे पास यहाँ एडवांटेज मिल जाता है. अब चूंकि मेरे पास मैकेनिकल कॉन्टैक्ट्स का मैकेनिज्म नहीं है, जैसे वहां पे स्लिप रिंग्स है, ब्रशेस है, तो यहाँ पे क्या होता है, मेरे पास जो मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट होती है वो काफी रिड्यूस हो जाती है. ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप ये वाला पॉइंट आपको समझ में आया होगा कि बाय कंट्रोलिंग स्मॉल डीसी फील्ड करंट ऑन द ऑफ द एक्साइटर जनरेटर, जो मेरे पास कहां पर है, स्टेटर में, किस चीज के स्टेटर के ऊपर, जो सिंक्रोनस जनरेटर है उसके स्टेटर के ऊपर. ये तमाम डिस्कशन आपको अगले स्लाइड में इंतहाई क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है. सो इस करंट को अगर मैं कंट्रोल करूंगा तो फिर मैं फील्ड करंट को भी अपने कंट्रोल कर सकता हूँ, ठीक है. इट इज पॉसिबल टू एडजस्ट द फील्ड करंट ऑन द मेन मशीन विदाउट स्लिप रिंग्स एंड ब्रशेस. चलिए देखते हैं इस सर्किट को अगली स्लाइड में. Now this is the circuit which I was talking about, ठीक है. So ये मेरे पास जो stator part है, this is representing stator of my synchronous generator. This is representing rotor of my synchronous generator. This is my main armature. Armature three phase output है, जहाँ पे मेरे पास voltage induce होना है. किसका, किस चीज का, synchronous generator का. ये मेरे पास synchronous generator की का rotor part है, field winding, ठीक है, जो कि rotor के ऊपर है, this part, ठीक है students. I hope ये आपको नजर आ रहे हैं. ये मैं इसको बना देता हूँ आपके लिए, ठीक है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ. दिस इज द फील्ड वाइंडिंग ऑफ माय सिंक्रोनस जनरेटर. अब मुझे इसे डीसी प्रोवाइड करना है, ठीक है. उसके लिए मैंने क्या किया है, मैंने एक एक्साइटर सर्किट यूज किया. आई हैव एन एक्साइटर, ब्रशलेस एक्साइटर. उसके अंदर उस एक्साइटर की अपनी एक फील्ड वाइंडिंग है. दिस इज अ फील्ड वाइंडिंग विच इज ऑन द स्टेटर, ठीक है. तो यहाँ पे जब आप एक थ्री फेज करंट फ्लो करेगा तो आपके पास क्या होगा, एक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगी. और रोटर पे मेरे पास क्या है, मेरे पास आर्मेचर है. और यहाँ पे क्या होगा, अब मेरे पास एक वोल्टेज इंड्यूस हो जाएगा. This voltage will now be rectified. This is a three-phase rectifier, ठीक है. Rectify होने के बाद अब मेरे पास field में current जा रहा होगा, ठीक है. So this is the DC current which I was talking about, ठीक है students. So please relate this with the discussion which we had on our previous slide. So this is one way, ठीक है. लेकिन remember यहाँ पे I have to use external supply, ठीक है, in order to have my field current. क्योंकि अगर ये एक्सटर्नल सप्लाई मेरे पास नहीं है जो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, आई विल नॉट बी एबल टू हैव माय फील्ड करंट. अगर फील्ड करंट नहीं है तो यहाँ पे आर्मेचर में वोल्टेज नहीं है, वोल्टेज नहीं है तो मेरे पास यहाँ पे जो मेन फील्ड है सिंक्रोनस जनरेटर का, वहां पे मेरे पास कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा, विच मीन्स देर इज नो फील्ड एंड दस नो वोल्टेज विल बी इंड्यूस, ठीक है. चलिए अब आपको मैं अगली स्लाइड के ऊपर एक एक्चुअल ब्रशलेस एक्साइटर दिखाता हूँ, ठीक है जी. यहाँ पे आपको एक्चुअली एक पूरा सिनेरियो दिखाया. दिस इज माय रोटर जो आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, ठीक है. दिस इज द रोटर ऑफ माय सिंक्रोनस जनरेटर और यहाँ पे आपको एक्साइटर पार्ट नजर आ रहे हैं, ठीक है, जो विच इज ऑल्सो माउंटेड ऑन द शाफ्ट. ये जो पार्ट आपको नजर आ रहा है यहाँ पे, दिस इज एक्चुअली द एक्साइटर पार्ट, ठीक है. एक्साइटर का आर्मेचर है जो कि उसके बाद रेक्टिफायर कंपोनेंट है, जिसके बाद मेरे पास करंट फ्लो कर रहा है इन टू द रोटर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू नाउ. ओके, नाउ दिस शोज अ रिलेटिवली डिफरेंट सिनेरियो. यहाँ पे हमने क्या किया है, हमने कोशिश की है कि जो मेरे पास एक्सटर्नल सप्लाई जो थी, मैं चाहता हूँ कि मेरे पास अब उसकी जरूरत ना पड़े. सो इन ऑर्डर टू मेक द एक्साइटेशन ऑफ दिस जनरेटर कंप्लीटली इंडिपेंडेंट ऑफ एनी एक्सटर्नल पावर सोर्सेज, अ स्मॉल पायलट एक्साइटर इज इंक्लूडेड इन द सिस्टम, ठीक है जी. कहाँ है मेरे पास स्मॉल एक्साइटर, ये मेरे पास एक्साइटर सर्किट है जो आपको नजर आएगा, पायलट एक्साइटर. पायलट एक्साइटर के अंदर क्या होता है मेरे पास, दिस पायलट एक्साइटर इज अ स्मॉल एसी जनरेटर विद परमानेंट मैग्नेट्स, ठीक है. ये परमानेंट मैग्नेट कहाँ माउंट हुए, दीज आर माउंटेड ऑन द रोटर शाफ्ट एंड वी हैव अ थ्री फेज वाइंडिंग ऑन द स्टेटर, ठीक है. तो अब मेरे पास यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड है और यहाँ पे क्या है, मेरे पास एक थ्री फेज वाइंडिंग है. अब होगा क्या कि मेरे पास जब ये मूव करेगा मैग्नेट, तो इट प्रोड्यूसेस द पावर फॉर द फील्ड सर्किट ऑफ द एक्साइटर. तो फील्ड, अब मेरे पास फील्ड सर्किट एक्साइटर की यहां पर है, वोल्टेज यहां इंड्यूस होगा,
थ्री फेज वोल्टेज इंड्यूस होगा एंड आई विल रेक्टिफाई इट, ठीक है, थ्री फेज रेक्टिफायर जैसे हमने पीछे डिस्कस किया था, और उसके बाद अ करंट विल सिंपली फ्लो इन टू द फील्ड वाइंडिंग, दिस फील्ड वाइंडिंग हियर इज ऑन द स्टेटर, ठीक है, एंड आफ्टर दैट अब क्या होगा कि मेरे पास यहाँ पे अब मेरे पास दिस इज एक्साइटर फील्ड वाइंडिंग, ठीक है, और एक्साइटर की मेरे पास आर्मेचर है, दिस इज प्रीटी मच द सेम जो हम पीछे कर रहे थे, ठीक है, उसके बाद आर्मेचर पे दोबारा वोल्टेज इंड्यूस हो गए थ्री फेज एंड दैट इज अगेन कन्वर्टेड और रेक्टिफाइड यूजिंग अ थ्री फेज रेक्टिफायर एंड देन अ करंट फ्लोज इनटू द मेन फील्ड वाइंडिंग ऑफ माय सिंक्रोनस जनरेटर. रिमेंबर दिस इज द मेन फील्ड वाइंडिंग ऑफ द सिंक्रोनस जनरेटर एंड दिस इज द मेन आर्मेचर और द स्टेटर वाइंडिंग ऑफ द सिंक्रोनस जनरेटर. यहाँ पे वो फील्ड करंट है जो प्रोड्यूस हो रहा है इन ऑर्डर फॉर द वोल्टेज टू बी इंड्यूस्ड इन दिस थ्री फेज स्टेटर, ठीक है. So this part is exactly the same. The only difference is that we now have a pilot exciter. अब इसका advantage क्या हुआ कि मेरे पास अब मुझे I do not have to use any external supply. ठीक है जी? So this is one possibility. Okay, before concluding our class today, let me show you the cutaway model. Unfortunately, हम physically नहीं देख सकते अब university में. We had a cutaway model in the university, but अभी हम यहीं देख लेते हैं. This is actually an 8-pole salient pole rotor, ठीक है, जो rotate कर रहा है एक stator के अंदर. और मैंने आपको बताया था stator winding actually real machines के अंदर हमेशा distributed winding होती है. And we here have used a brushless exciter, जिसका setup आपको कुछ यहाँ नजर आ रहा होगा. ठीक है students, तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं. आज हमने construction parameters के ऊपर बात की है. इंशाल्लाह in our next classes we discuss the other concepts which are associated with synchronous generators. चलिए students, आज के लिए इतने ही. references are shown here. The video which I shared is from this link. The other links are actually of the figures which I have used in my presentation. I hope आज का lecture आपको समझ में आया होगा. If you have any problems, if you face some difficulties, you can write me your queries, and I will try to answer those queries, inshallah, during our interactive session, which will be on Wednesday. As per the official Ramzan timetable of DHS of our university. Till then, it's Muhammad Uwais signing off. Allah Hafiz students.